कैरी मिनाटी को एक बंदा 8,000 रुपए की सुपर चैट करता है और बाद में एक और सुपर चैट करके उसमें लिखता है भाई मुझे 400 रुपए की सुपर चैट करनी थी पर गलती से मुझसे 8,000 रुपए की सुपर चैट हो गई। मैं कर दूंगा ब्रो, मैंने लोड कर लिया तेरा नंबर, मैं 8,000 रुपए तेरे पेटीएम में कर दूंगा। यूट्यूब का एक रूल है कि कोई बंदा अगर किसी स्ट्रीमर को सुपर चैट कर रहा है तो उसमें से 30% यूट्यूब खुद रख लेता है और 70% क्रिएटर को देता है। 8,000 का 70% होता है 5,600। कैरी भाई का वहाँ पर 2,400 रुपए का लॉस हो गया। ऐसा शायद ही कोई स्ट्रीमर होगा कि जिसने अपनी सुपर चैट लौटा दी हो। हैट्स ऑफ टू मोस्ट हम्बल पर्सन कैरी मिनाटी। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।